देखिए इसमें कुछ भी साउंड नहीं आ रहा है। इसमें स्पीकर का तार सब कुछ जुड़ा हुआ है, लेकिन साउंड खुल दिया है मैंने, कुछ भी नहीं आ रहा है। ये देखिए इसमें स्पीकर का तार भी लगा हुआ है, इसमें कुछ भी साउंड नहीं रहा है। इसमें आप करते हैं पावर ऑन, इसमें देखिए कुछ भी साउंड नहीं आ रहा है। हम चेक करेंगे इसमें लाइन आ रहा है या नहीं, चेक करते हैं पहले। हाँ ये तो ठीक है। हाँ ये देख सकते हैं, ये तार टूटा हुआ है, इसमें लगना चाहिए, वो नहीं लग रहा है, इसलिए साउंड नहीं आ रहा है। इसको हम सोल्डिंग करेंगे। हाँ आप साउंड टेस्ट कर लेते हैं। हाँ अभी तो ठीक है, इसमें साउंड कुछ सब क्लियर आ रहा है। ये रजिस्टर भी ठीक कर दिया है मैंने, अभी साउंड बहुत क्लियर आ रहा है, कुछ भी नहीं है इसमें, ये देख सकते हैं। ठीक है।